ही प्यारा भजन आप सभी के लिए लेकर आई हूँ। सुने, अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को शेयर करें। तो आइए, आज हम वीनू बहन जी के घर में सत्संग है, तो सत्संग पर आज आप सत्संग में आए हुए हैं। तो सत्संग में एक भजन आपको लेकर आई हूँ, सुनाती हूँ। आप भी आइए। मुझे बेटी समझ कर माँ, जय हो। मुझे बेटी समझ कर माँ, सीने से लगा लेना। मुझे बेटी समझ कर माँ, सीने से लगा लेना। मुझे बेटी समझ कर माँ, सीने से लगा लेना। ओ मैया तेरे मंदिर की टेढ़ी मेढ़ी गलियां हैं। ओ मैया तेरे मंदिर की टेढ़ी मेढ़ी गलियां हैं। रास्ता भटक गई माँ, मैं रास्ता भटक गई माँ। मुझे रास्ता भटक गई माँ, मुझे रास्ता दिखा देना। भटक गई माँ, मुझे रास्ता दिखा देना। मुझे बेटी समझ कर माँ, सीने से लगा लेना। मुझे बेटी समझ कर माँ, सीने से लगा लेना। ओ मैया तेरे मंदिर की ऊंची नीची सीढ़ियां हैं। ओ मैया तेरे मंदिर की ऊंची नीची सीढ़ियां हैं। क्या हुआ? मेरा पैर फिसल गया माँ, मेरा पैर फिसल गया माँ, आगे उठा लेना। मेरा पैर फिसल गया माँ, मुझे आगे उठा लेना। मुझे बेटी समझ कर माँ, सीने से लगा लेना। मुझे बेटी समझ कर माँ, सीने से लगा लेना। ओ मैया तेरे मंदिर में भीड़ बड़ी भारी है। ओ मैया तेरे मंदिर में भीड़ बड़ी भारी है। मेरा साथी बिछड़ गया माँ, मेरा साथी बिछड़ गया माँ, आके मिला देना। मेरा साथी बिछड़ गया माँ, मुझे आके मिला देना। मुझे बेटी समझ कर माँ, सीने से लगा लेना। मुझे बेटी समझ कर माँ, सीने से लगा लेना। सीने से लगा लेना, चरणों से लगा लेना। सीने से लगा लेना। जयकारा माँ शेरावाली दा। बहुत सच्चे दरबार की जय हो। सभी को जय माता दी। जय माता दी।